हेलो दोस्तों, अगर आप खांसते समय या फिर छींकते समय क्या आपका यूरिन लीक हो जाता है या यूरिन निकल जाता है, आपके साथ में यदि ये समस्याएं हैं तो आज की वीडियो आपके लिए और बने रहिए वीडियो के अंत तक। आज हम बात करने वाले हैं योगा माध्यम से आप अपने यूरिन लीक किस प्रकार को ठीक कर सकते हैं बिना किसी औषधि के, केवल योगा के माध्यम से। तो दोस्तों, यह एक ऐसी समस्या होती है जो पुरुषों के साथ में भी हो सकती है या फिर महिलाओं के साथ में भी हो सकती है। और कुछ लोग बात करने में शर्माते हैं क्योंकि या कुछ लोग यह मानते हैं कि यह सभी के साथ में होती है समस्याएं, और यह एक प्रकार का रोग भी हो सकता है। इसको अनदेखा ना करें, को योगा के माध्यम से उसको ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे 4 योगा अभ्यास करने वाले हैं जिनके माध्यम से आप घर पे ही अपने यूरिन यानी पेशाब से संबंधित समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह समस्या आती क्यों है? प्राइवेट पार्ट की मसल्स का लूज हो जाना या फिर पेल्विक और इनका की मजबूत का लूज हो जाना। तो दोस्तों, सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं। आसन आपका बटरफ्लाई है। इस प्रकार करेंगे और अपनी गर्दन और अपनी कमर को बिल्कुल सीधा रखेंगे। आपको 3 बार अभ्यास करना है और 3-3 के सेट करने हैं 10 सेकंड के लिए। इस प्रकार करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। और इसके बाद आपको धीरे से एक्सरसाइज करनी है। इस प्रकार करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो दोस्तों, ये आपको 3-3 के सेट करने हैं 10-10 सेकंड के लिए। इसके बाद दूसरी एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ। अपनी कमर को और गर्दन को बिल्कुल सीधे रखनी है आपको और इस प्रकार बैठ जाना है बिल्कुल, और मूल बिंदु लगाना है, यानी अपने एनएस भूदा की ओर अपने प्राइवेट पार्ट को एक साथ ऊपर की ओर कांटेक्ट करना है, संकुचन करना है या ऊपर खींचना है। इस प्रकार से सांस लेते और सांस छोड़ते इस प्रकार करेंगे। 3 सेट करने आपको 10-10 सेकंड के लिए। इस प्रकार तो दोस्तों, ये आपको 3 सेट करने हैं 10-10 सेकंड के लिए। तो दोस्तों, अब इसके बाद एक तीसरा अभ्यास आपको मलाशय में इस प्रकार बैठ जाना है और 10 सेकंड के लिए होल्ड करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अगली नेक्स्ट एक्सरसाइज इस प्रकार करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज आपको बिल्कुल धीरे से इस प्रकार लेट जाना है और बटरफ्लाई की एक्सरसाइज में करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो दोस्तों, ये आपको 3-3 के सेट करने हैं 10-10 सेकंड के लिए। ये थी कुछ हमारी योगा एक्सरसाइज जिनके माध्यम से आप अपने यूरिन लीक आपको समस्या ठीक कर सकते हैं। उनको बहुत ही अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे और अपनी समस्याओं को जड़ से समाप्त कर सकते हैं बिना किसी दवाई के। हेलो दोस्तों, अगर आप इसका अभ्यास सुबह और शाम करते हैं तो आप अपनी समस्या को ठीक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। हरिओम।